वो जो घटना स्थल पे जो था और जो व्यक्ति चीज हुई है वहाँ पर वो मौजूद नहीं था फिर भी उसके ऊपर केस बनाया गया है गृह मंत्री सूरत में रहते सूरत नहीं करते Hey cái gì Hey Hey cái gì con Ben đi qua đi theo con đi theo con bên side đi đi đi

कब गुनाह में है यार पुलिस करवाने की कोशिश करता हूं सता रहे हैं देखो दिखाओ डरता नहीं करता है आप दम के लिए अभी झगड़ा नहीं होता और दमिया हमारे पास है पुलिस को दे दोनी Wow, Kuantan, okay. so really Kuantan, <laughs>

तो है है अरे आगत राखो अरे ध्यान में आगत राखो मैडम हमारी ध्यान पिता जी भी होना है राजीव जी का भाई हूँ और जो घटना घटी है उस पर राजीव वो जो घटना स्थल पे जो था और जो चीज हुई है वहाँ पर वो मौजूद नहीं था फिर भी उसके ऊपर केस बनाया गया है और ये एविडेंस सरकार ला के दे की हाँ वो लड़का उधर प्रेजेंट में था जबकि वो नुकान पे मौजूद था विरोध पक्ष नेता से, से मैं अपील करता हूँ कि सरकार पे आप मुद्दा उठाओ कि जो लोग निर्देश हो दो कार्यवाही तो तो क्यों कर रहे हो क्यों तो बैठे हो सरकार में ऐसे जो तुम काम नहीं कर रहे हो हर संधि बोल रहे की एक घंटे में सब निर्दोषों को आरोपी को पकड़ लिया गया निर्दोष क्यों पकड़े गए क्या यही तुम्हारी सरकार है की एक घंटे में आप बता रहे हो कि पकड़े गए तो फिर निर्दोषों को पकड़ने के लिए सरकार बनाई गई है आप कर्नाटक वगैरह की बातें कर रहे हो पहले आपके राज्य में देखो क्या चल रहा है फिर ये बात नहीं, नहीं चलेगा पुण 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 हो रहे आप करेगा बोला गया कि कोर्ट में मिलना कोर्ट में भी हमको अंदर तक नहीं जाने दिया जब मेरा भाई वीडियो में है ही नहीं तो किस गुना में उसको पकड़ा गया है किस गुना में पकड़ा गया मुझे आप बताइए मैंने आज चार दिन से नहीं गाया है मैं उधर ही अपने घर के बाहर दी थी अब मेरे अंदर रहना नहीं है है मेरे भाई होना क्यों अंदर अंदर

જે વસાલ જે ધરપકડ કરવામાં આવેલી હતી તેમના રિમાન્ડ સમય પૂરા થયા બાદ આજ રોજ નામદાર કોર્ટ સમક્ષ રજૂ કરવામાં આવ્યા છે અને હાલના તબક્કે કોઈ અન્ય રિમાન્ડની માંગણી કરવામાં આવેલી હતી નવા કાયદાની જોગવાઈ મુજબ સમય જરૂર પડે તો આપણે ફરી વખત રિમાન્ડ ની માંગણી કરી શકીએ છીએ પણ હાલના તબક્કે કોઈ અન્ય રિમાન્ડ ની માંગણી કરવામાં આવેલ નથી અને તેર આરોપીઓને નામદાર કોર્ટે જ્યુડિશિયલ કસ્ટડીમાં અત્યારે હાલ પૂરતું મોકલવામાં આવેલા છે